अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस सॉफ्टवेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो सॉफ्टवेयर ऑयल चेंजिंग के रिलेटेड जितनी शॉप्स हैं उनके लिए हमारे पास ये बनाया गया है और ये बेसिकली प्रोजेक्ट जो है हमने बनाया वेब बेस्ड बना हुआ है। अब इससे इसका मतलब वेब बेस्ड का मतलब क्या है कि आप फॉर एग्जांपल आपने कोई लड़का रखा हुआ दुकान पे और आप पाकिस्तान में या बाहर कहीं भी हैं तो आप उसकी तमाम चीजें अपने मोबाइल फोन पे देख सकते हैं कि आज कितना कौन लड़का इस वक्त क्या सेल कर रहा है, कितने कस्टमर आ रहे हैं, कितने कस्टमर जा रहे हैं, कितना, इस तमाम चीजों को आप मोबाइल पर एक्सेस कर सकते हैं। अब मैं शॉर्टली डिफाइन कर देता हूं पूरे सॉफ्टवेयर का एक फ्लो जो आपके लिए बेसिक प्रॉब्लम्स को मद्देनजर रखे हुए हमने बनाया है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसमें सबसे पहले हमारा आता है इन्वेंट्री सिस्टम। इन्वेंट्री का सिस्टम मतलब क्या है कि कितना ऑयल आपने परचेज किया और किससे परचेज किया, और दूसरा जिससे आपने परचेज किया उसे कितनी पेमेंट आपने कर दी और बकाया कितनी पेमेंट है, ये हमारा सिस्टम मैनेज कर रहा होता है। दूसरा ऑप्शन हमारे पास जो आ रहा होता है, ये बेसिक प्रॉब्लम है कि हमारे पास अब गाड़ी आई, लास्ट मंथ गाड़ी जो आई है उस लास्ट मंथ गाड़ी का क्या रीडिंग थी और उसे कौन सा ऑयल हमने डाला और उसे क्या प्राइस दी, ये भी हमारा सॉफ्टवेयर जो है वो आपको प्रोवाइड कर रहा होता है। तीसरा हमारे पास बेसिक इसमें आता है कि डेली का एक्सपेंस आपका कितना हो रहा है, कि आज चाय पानी जो भी एक्सपेंस आपके हो रहे हैं वो क्या हो रहे हैं। तो अब इसको हम वन बाय वन जो है हम इसको एक्सप्लेन करना स्टार्ट करेंगे। अब फर्स्ट फॉर एग्जांपल हमारे पास आ जाता है कि वेंडर टू वेयर हाउस हमारे पास आता है। फॉर एग्जांपल कि हमने कितना माल खरीदा, आप स्क्रीन को एक्सप्लेन करना शुरू करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं जिक 20 ये कुछ अल्टर को ले लेता हूं, तो इसको उठा लेता हूं। ये आपको बता रहा है कि आपके पास करंट क्वांटिटी क्या है, इस वक्त जो माल पड़ा हुआ है हमारे पास स्टॉक में, और आपके पास कितनी क्वांटिटी आप परचेज करेंगे। इसमें आप एंटर करेंगे कि हमने फॉर एग्जांपल जो है आज इतने लीटर जो है पेट्रोल और खरीदा है, और साथ आप इसे बताएं पी प्राइस, परचेज प्राइस क्या पड़ी और सेल क्या है। जो सेल प्राइस है वो आपको जाएगी पीओएस सिस्टम जहां पे आप सेल कर रहे हो। अभी तो सिर्फ हम माल एंटर कर रहे हैं और इसको मैनेज कर रहे हैं। सेकेंडली हमारे पास जो आ रहा है वेंडर पेमेंट्स। अब ये फॉर एग्जांपल मैंने एक वेंडर सेलेक्ट किया इरफान शेल और इसके नाम का जो बिल बनाया, डेफिनेटली उसकी एक पेमेंट भी तो शेड्यूल होगी। जितना बिल बन गया 2 लाख का बिल हमने लिया, तो हम यहाँ पे इरफान शेल सेलेक्ट करेंगे तो हमें बता रहा होगा कि आपने मंडे अप्रैल 2022 को इतने का माल खरीदा, फिर ये आपने इतने का खरीदा और उसके बाद पेमेंट्स कितनी कितनी की, और एंड पे आपको टोटल बिल बता रहा होगा कि इतना माइनस करके आपको बताएगा इतना इरफान को आपने और देना है। अब ये तो हो गया हमारे पास इन्वेंट्री का सिस्टम हमारे पास हो गया। अब सेकंड हमारे पास आ जाता है ऑर्डर का। अब ऑर्डर मैनेजमेंट के ऊपर हम अगर चले जाएं, और उसके बाद एक मेन पॉइंट इसमें ऐड करता चलूं कि इसके अंदर यूजर राइट्स का ऑप्शन हमने दिया है। फॉर एग्जांपल आपने लड़का रखा हुआ, लड़के का काम सिर्फ सेल करना है, तो आप चाहते हैं कि इसे बाकी सिस्टम परचेज का कितने का आपने माल खरीदा वो नजर ना आए, सिर्फ सेल का नजर आए, तो आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ सेल की ऑप्शन क्या कर सकते हैं, सिलेक्ट कर सकते हैं। उसको सेल की स्क्रीन आप चाहेंगे उसे नजर आएगी, बाकी चीजें हाइड हो जाएंगी, एडमिन के पास राइट्स होंगे। अब मैं चला जाता हूं इसके पास पीओएस सेंटर के पास, हमारे पास पीओएस सिस्टम आ जाता है। पीओएस सिस्टम हमारा क्या कर रहा है, सबसे पहले आप कस्टमर सेलेक्ट कर लेंगे ऑलरेडी गाड़ी के नाम से और उसे सेव कर देंगे आप, और सेव करने के बाद अब यहां पर आप कोई भी यानी कि फर्ज करें बिल बना सकते हैं। जैसे जिक ऑयल से आप सिलेक्ट करेंगे, जिक ऑयल आपको बता रहा है कितने कितने लीटर आपके स्टॉक में पड़ा हुआ है और कौन कौन से ऑयल है। जैसे आप यहां पे करेंगे तो वो क्या कर देगा, उसे ऐड टू कार्ट कर देगा और ये आपका बना देगा 1600 रुपए का। अब इसमें इस तरीके से आप जो जो आइटम उसे सेल कर रहे हैं उसका ऐड टू कार्ट बना देंगे और उसे आप सेल कर देंगे। सेकंड ऑप्शन हमारे पास ये आता है कि आप फॉर एग्जांपल अगर मैं ये करना चाह रहा हूं, मैंने यहाँ पे सेव कर दिया बिल और आपके पास इस वक्त कस्टमर आ जाता है, ये आपके पास इस तरह की इनवाइस एक निकल आएगी जो आपके छोटे मिनी प्रिंटर के पास निकलेगी, आप देख सकते हो। और अगर फॉर एग्जांपल आपका एक कस्टमर आ जाता है और कस्टमर आके कहता है कि भाई लास्ट टाइम मैंने कौन सा पेट्रोल डलवाया, कौन सा ऑयल, गेट हिस्ट्री का ऑप्शन दी। अगर नया कस्टमर आ जाता है तो नया सिलेक्ट कर लेंगे। गेट हिस्ट्री से आपको क्या ऑप्शन मिलेगी, यहां से आप सिलेक्ट करेंगे कोई भी गाड़ी। अगर मेरे पास फॉर एग्जांपल कोई गाड़ी का अगर ऑयल लास्ट मंथ डाला हो, एंड ये देखें अब ये हमारे पास आ गई जिसकी डिटेल बता रहा है, वो बता रहा है कि इसकी रीडिंग क्या है और लास्ट टाइम इस पे क्या हुआ। अब क्वेश्चन ये आता है कि अक्सर कस्टमर यानी कि जो ओनर्स होते हैं वो ये कहते हैं कि हमारे पास जब फाइनल बिल बने तो हम उसमें कुछ डिस्काउंट्स देना चाह रहे हैं, कुछ सर्विस चार्जेस लेना चाह रहे हैं। तो हमारे पास इस तरीके से जब आप फाइनल बिल बना रहे होते हैं तो उसके ऊपर ऑप्शंस हम आपके पास अवेलेबल होती हैं। अब अवेलेबल ऑप्शंस क्या होती है हमारे पास, अगर मैं फर्ज करूं कि हम एक ओपन बिल खोल लेते हैं जो आज का हमारे पास 1600 रुपए का बना था, इसको हमने ओपन कर लिया तो आपके पास ये आ रहा है जीएसटी कितना डालना है। फर्ज करें आप जीएसटी डालना चाह रहे हैं 5%, तो आपके बेसिक उस पर डल जाएगा, 80 रुपए डल गया। डिस्काउंट देना चाह रहे हैं, उसकी रीडिंग सेव करनी है, सर्विस चार्जेस आपने दे रहे हैं, इसलिए पार्शियल पेमेंट यानी कुछ क्रेडिट कार्ड से लेना चाह रहे हैं, कुछ आप दूसरे तरीके से लेना चाह रहे हैं,
या आपका सिंपल आप कैश पे लेना चाह रहे तो आप सिलेक्ट करेंगे कि आपका कौन सा मेथड है, और यहां पर आप डाल देंगे, ऑफर करें 2000 डाला, वो आपको बताएगा बकाया, और फाइनल पेमेंट आपकी कंप्लीट हो जाएगी, आपकी फाइनल पेमेंट्स निकल आएंगी। एंड देन आप इस पे यानी कि आप अपना देख सकते हैं, ये रसीद आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं।